क्या आज मैं बना रही हूँ सब्जियों का सूप। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं हमारे पास, जो सी सब्जी हो वो सी बना लें। और ये मैंने कुछ सब्जियाँ बॉईल करी हैं जिसका मैं छान कर पानी डालूँगी जब मेरा सूप तैयार होने लगेगा। ठीक है, मैंने वेजिटेबल्स छान लिए, उसका पानी ऐसा निकला और ये छान लूँगी, ये हम फेंक देंगे अब। ठीक है, और जो भी सब्जियाँ हो आपके घर में, वो काली मिर्चें ज़रूर होना चाहिए और बटर। ठीक है, और अदरक लहसुन कटा हुआ बारीक। और ये देखो, ये गया बटर इसके अंदर, और ये गया तेज़पात। जुकाम खांसी के लिए बहुत अच्छा है, आप लोग भी बनाइए और ट्राई करिए। ठीक है, और इसमें मैं कॉर्न भी डालने वाली हूँ। ये देखिए, सारी सब्जियों को अच्छे से बटर में फ्राई कर लिया। ठीक है, अब मैं ये वाला पानी डाल देती हूँ जो मैंने, बड़ा शानदार सूप है ये। सूप का पैकेट हो ना, वो डाल देना, थोड़ा टेस्ट आ जाएगा। ठीक है, और इसमें थोड़े से 2-4 नींबू की ड्रॉप डालना, और थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी चुटकी भर शक्कर डालना, और ये ग्रीन धनिया है ये डाल देना ऊपर से, और फिर इसको सर्व करिए। ठीक है, तो इतना सा नमक, बस इतनी सी शक्कर, और 2-4 नींबू की ड्रॉप डालूँगी। ठीक है, और ये हमारा तैयार हो चुका है। 2-4 ड्रॉप नींबू की डाल दिए, और थोड़ा 2 हरी मिर्ची डाल दी मैंने, और ये हरा धनिया। ये इतना तो मज़े का है, और फिर इतना हेल्दी है, और इतना अच्छा है सर्दी ज़ुकाम के लिए ना, दवाई की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरा सूप हो चुका है तैयार, लीजिए बीमार इंसान, और पिए इसको और दौड़ने लगिए।